सो गाइस, कैसे हो आप सभी? आई होप बहुत अच्छे हो गए और मैं भी बहुत अच्छी हूँ। सो गाइस, आज मैं आप लोगों के साथ में एक रिक्वेस्ट वीडियो शेयर करने वाली हूँ। उसकी रिक्वेस्ट क्या आई है, अभी मैंने 2-4 दिन पहले अपनी कम्युनिटी पर शेयर किया था, पोल करने को बोला था लोगों को। तो कुछ लोगों ने मुझे मैंने 2 चैलेंज इसमें अपलोड किए थे। बोला था 2 चैलेंज के लिए वोट करने के लिए बोला था मैंने, एक सीजनिंग चैलेंज, एक फीड वीडियो। तो रिक्वेस्ट तो दोनों की ही जो पोल हुए हैं वो दोनों के परसेंटेज इक्वल नहीं हुए, नहीं बोल सकती हूँ। जो सीजनिंग का चैलेंज था उसका जो परसेंटेज था वो थोड़ा सा ज़्यादा था, और जो फीड का वीडियो था उसका परसेंटेज थोड़ा कम था। सो उसी के अकॉर्डिंग मैंने सोचा चलो आप लोगों की रिक्वेस्ट की कि मैं स्नीजिंग का ही वीडियो बनाऊं। सो आज मैं वही बनाने वाली हूँ, बिकॉज आप लोगों की ही रिक्वेस्ट थी। और वैसे भी मेरे पास ज़्यादातर रिक्वेस्ट जितनी भी आती हैं वो स्नीजिंग से लेकर आती है कि आप स्नीजिंग इससे कीजिए, आप उससे कीजिए, डिफरेंट चीज़ों से स्नीजिंग की आती हैं। सो आज मैं फिर से वही करने वाली हूँ, उसकी भी मेरे पास रिक्वेस्ट आई है। सो ये जो आई है ये भी थोड़ी डिफरेंट है। और अगर आपके पास कोई रिक्वेस्ट है फिर से सीजनिंग के लिए तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, मैं आपका भी ज़रूर करूँगी। बिकॉज बहुत से लोगों का बोलना ये होता है कि मैम आप मेरा वाला सीजनिंग चैलेंज जो मैंने बोला था आप नहीं कर रहे हो, बट मैं सभी का कर रही हूँ, ऐसा नहीं है। सो आज मैं वही करने वाली हूँ जो एक रिक्वेस्ट आई है मेरे पास। वैसे सिंगिंग के भी जो चैलेंजेस आते हैं बहुत सारे आते हैं करने के लिए, और बट इस बार जो आया है मुझे ठीक लगा तो मैंने कहा चलो बना लेती हूँ। सिंगिंग वाले चैलेंज जो आते हैं वो बहुत सारे आते हैं, क्या मैम आप इससे कीजिए, मैम उससे कीजिए, बट हर चीज़ों से नहीं कर सकती बिकॉज हर चीज़ों से कुछ चीज़ों से प्रॉब्लम भी हो सकती है। सो आज मैं करने जा रही हूँ एक चैलेंज। वो जो करने जा रही हूँ वो है मेरा ये ग्रीन ग्रास, बिकॉज ग्रीन ग्रास से मेरे पास रिक्वेस्ट आई है करने के लिए। सो ग्रीन ग्रास मुझे तो मिल गई है बिकॉज मेरे जो घर के सामने ही पार्क है, बट इस टाइम आप सभी लोग जान रहे हो कि पार्क वगैरह सब बंद है, फिर भी मैं कहीं ना कहीं से ले आई हूँ जुगाड़ करके। तो वो ग्रीन ग्रास ही देखिए मिल गई है मुझे ग्रीन ग्रास। तो आज मुझे चैलेंज करना है इस ग्रीन ग्रास से, बिकॉज इसकी रिक्वेस्ट साफ साफ मुझे बोला गया था कि मैम आपको जो सीजनिंग का चैलेंज है वो आपको एक ग्रीन ग्रास के साथ में करना है। सो आज मैं उसी चैलेंज से करने जा रही हूँ ग्रास के साथ में। सो फर्स्ट टाइम करने जा रही हूँ, देखती हूँ कैसा होता है। बिकॉज अभी तक मैंने ग्रास के साथ सीजनिंग चैलेंज तो मेरा फर्स्ट टाइम नहीं है, बिकॉज सीजनिंग चैलेंज तो मैं बहुत कर चुकी हूँ, बट ग्रास के साथ मेरा फर्स्ट चैलेंज है। ये भी आप देख सकते हो ग्रास मैं लेकर आई हूँ, इतनी मैं लेकर आई थी बिकॉज चैलेंज तो एक से ही होगा दिखाने के लिए, तो फिर इतने सारे होने चाहिए। तो आज मैं इनसे करने वाली हूँ ये वाला चैलेंज। सो आई होप पसंद आएगा। अगर पसंद आता है तो लाइक करना बिल्कुल ना भूलिएगा। अगर आप लोग लाइक करते हो तो थोड़ा अच्छा लगता है कि हाँ आप लोगों को पसंद आ रहा है, तो मैं आगे और भी चैलेंजेस आप लोगों के लिए लेकर आती हूँ। सो इसे लाइक जरूर कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर आपके पास कोई सीजनिंग का चैलेंज है तो मैं आपका जरूर बनाऊँगी, मुझे कमेंट जरूर कर दीजिएगा कि मैम आप इस चीज़ से आप चैलेंज कीजिए, तो मैं ज़रूर करूँगी। ओके। और हाँ, मेरे चैनल पर अभी तक आप फर्स्ट टाइम आए हो और सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ जल्दी सब्सक्राइब कर दीजिए, पास में बेल आइकन उसे भी हिट कर दीजिए ताकि आप लोग जितने भी चैलेंजेस वीडियो से मिस ना कर पाए तुरंत मिस कर पाएँ। ओके गाइस, तो चलो स्टार्ट करती हूँ मैं अपना आज का ये वाला चैलेंज ग्रास के साथ में। पहले तो मैं सोच रही हूँ कि मैं पहले एक रात को देखती हूँ मुझे, फिर मैं सोच रही हूँ अगर आई तो ठीक है, नहीं आई तो कोई नहीं। ओके। भाग जाओ। स्मेल आ रही है बड़ी अजीब सी। माय गॉड। चलो एक से तो काम नहीं निकल रहा है, मैं 2 ले दे रही हूँ यहाँ पर, तो 2 डालकर देखती हूँ। इतनी जोर की यार टिकलिंग होती है तो क्या होता है। यार इससे तो बहुत ज़्यादा तेज लग रही है, इतनी तेज तो मुझे किसी चीज़ से नहीं लगी जितनी तेज इससे लग रही है मुझे टिकलिंग।
कि बहुत अच्छी लगी। एक बार आप लोग भी ट्राई करके देखना कि बहुत जल्दी लगती है आज से। मैंने 2 ले रखी है, एक नहीं है मेरी। ये देखो 2 हैं। एक तो आ चुकी है, एक राउंड है। मैं 3 राउंड करती हूँ तो इतना तो आप लोगों को पता ही होगा। तो फर्स्ट राउंड तो मेरा हो चुका है, उसमें छींक आ भी गई है। सेकेंड राउंड करिए, उसमें भी छींक आ जाए। दो राउंड हो गए, दोनों में छींक आ गई है। ओके, थर्ड राउंड में करती हूँ। थर्ड राउंड में देखती हूँ छींक आती है। इसमें तो यार बहुत जोर लग रही है। ओ माय गॉड, मेरी ग्लास टूट गई। लेकिन मैंने ऐसे किया, सिर्फ ऐसे किया तो टूट गई। इतनी जल्दी है टूट जाती है बड़ी इजीली। हाँ यार टूट गई। ये लो, कोई नहीं, मेरे पास 2 ये हैं, 2 अभी ये बड़ी बड़ी सी रखी हैं। चलो ये तो ट्राई करती हूँ और एक साथ लगा कर। ओके, देखो 4 हो गई है। 1 2 3 4 है ना, 4 हो गई है। 4 के साथ में स्टार्ट करते हैं। चारों की चारों जा रही है देख सकते हो। ओ माय गॉड, जा ही रही है, वो नहीं अच्छी नहीं आ रही है। ओ माय गॉड, के साथ खा के आ गई। ओ माय गॉड, 3 राउंड पूरे हो गए मेरे।
3 राउंड पूरे हो गए। तो भाई यही था मेरा आज से चैलेंज। आई होप पसंद आया हो, कैसा लगा मुझे जरूर बताइएगा। अच्छा लगा हो तो लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा, लाइक जरूर करके जाइएगा, शेयर कर दीजिएगा और मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा अगर आपके पास कोई चैलेंज है। और मेरे चैनल पर न्यू हो, सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ जल्दी सब्सक्राइब कर दीजिएगा, पास में बेल आइकन उसे भी हिट कर दीजिएगा ताकि आप मुझे जितनी भी चैलेंज वीडियो है उसे मिस न कर पाए, तुरंत वॉच कर पाएँ। ठीक है, ऐसे चलो मिलती मैं आप लोगों से किसी नेक्स्ट वीडियो के साथ में। सी यू सून, टेक केयर।